क्या आपने कभी सोचा है हाईवे पर ट्रक का पहिया ऊपर क्यों होता है। पहले नज़र में तो ये लगता है कि ट्रक खड़ा हो गया है, लेकिन जब ट्रक ओवरलोड होता है तो ये लिफ्ट एक्सल नीचे कर दिए जाते हैं ताकि इस पर लोड न पड़े और इससे ट्रक आराम से एक्सपोज होते रहते हैं। लेकिन जब थोड़े लोड कम कर दिए जाते हैं तो इस पहिए को ऊपर कर दिए जाते हैं। इससे टायर कम घसते हैं, ऑयल की बचत होती है। अब अगली बार इस ट्रक को देखना तो ये मत सोचना इसका इंजन खराब हो चुका है। यहाँ इंजीनियरिंग काम करती है बच्चे। ऐसे ही वीडियो के लिए सब्सक्राइब